Hello students, this is Meenu, your English teacher. We continue our lesson 2, The Sound of Music, Evelyn Glennie. As for music, she explains, it pours through every part of my body. It tingles the skin, my cheekbones and even my hair. When she plays the xylophone, she can sense the sound passing up the sticks into her fingertips by leaning against the drums, and she can feel resonances flowing into her body. On a wooden platform, she removes her shoes so that the vibration passes through her bare feet and up her legs. तो आपको मालूम ही है कि जो एवलिन थी वो, एज यू ऑल नो, एवलिन इज अ डेफ गर्ल. वो जो म्यूज़िक थी उसको सिर्फ मतलब सुन नहीं पाती थी, वो उसको फील करती थी अपने डिफरेंट बॉडी पार्ट से. वो उसकी स्किन को टिंगल करते थे, मतलब गुदगुदाता था म्यूज़िक. चीक बोन्स पे फील करती थी, हेयर्स में फील करती थी. और जब वो जाइलोफोन बजाती थी तो जो स्टिक्स से बजाते हैं जाइलोफोन, उसके जो फिंगर टिप्स में वो महसूस करती थी उसकी आवाज़ को और म्यूज़िक की आवाज़ को. और वुडन प्लेटफॉर्म पे, मतलब जो अगर फर्श वुडन का होता था, लकड़ी का, उस पर वो अपने शूज़ जो है रिमूव कर देती थी, जिससे कि सारी उसकी जो म्यूज़िक की वाइब्रेशंस हैं वो तरंगे उसकी लेग्स में उसको फील हो सकें, वो उनको फील करती थी. नाउ नॉट सरप्राइजिंगली, Evelyn delights her audience. In 1991, she was presented with the Royal Philharmonic Society's prestigious Soloist of the Year award. Says master percussionist James Blades, God may have taken her hearing but has given her back something extraordinary. What we hear, she feels far deeply than any of us. That is why she expressed music so beautifully. अब देखिए उसमें क्या था, जब वो बहुत, इसमें हैरान होने की बात नहीं थी कि वो अपनी ऑडियंस को बहुत ज़्यादा खुश कर देती थी अपना म्यूज़िक से. 1991 में उसने रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटी की तरफ से उसको मिला था अकेले परफॉर्मेंस करने का अवार्ड. और जो म्यूज़िक के उस्ताद, मतलब जैसे गुरु होते हैं बड़े बड़े, तो वो जेम्स ब्लेड्स ने कहा था कि गॉड ने उसकी सुनने की शक्ति तो ज़रूर छीन ली है, मगर कुछ उसको ऐसा दे दिया है असाधारण, जो कि हम सुन सकते हैं, वो फील कर सकती है और वो डीपली फील करती है हम सबसे भी ज़्यादा, और म्यूज़िक को बहुत अच्छे तरीके से, सुंदरता से एक्सप्रेस करती है, व्यक्त करती है. एवलिन कन्फेसेस, एवलिन ने माना दैट शी इज़ समथिंग ऑफ वर्कहॉलिक. I have just got to work harder than classical music, but rewards are enormous. Apart from the regular concerts, Evelyn also gives free concerts in prisons and hospitals. She also gives high priority to the classes for the young musicians. And Richland of Beethoven Fund for Deaf Children says, she is shining inspiration for deaf children, and they see that there is nowhere that they can't go. अब देखिए, वो जो थी ऐसी व्यक्ति थी कि जो डिफ़िकल्ट वर्क को भी अच्छी तरह से करने की क्षमता रखती थी, और वो काम करती थी और हार्डर, बहुत ज़्यादा काम करती थी. क्लासिकल म्यूज़िक में बहुत मेहनत करती थी और उसको इतने सारे रिवॉर्ड्स मिले थे, इतने अवार्ड्स मिले थे. और इसके अलावा उसके कॉन्सर्ट्स भी होते थे, मतलब शोज़ हुआ करते थे. एवलिन जो है ना, फ्री कॉन्सर्ट्स देती थी. कहाँ पर? हॉस्पिटल्स में और जेलों में, मतलब उनको एंटरटेन करने के लिए, कैदियों को और मरीज़ों को. शी आल्सो गिव्स, और वो सबसे ज़्यादा जो यंग म्यूजिशियंस थे उनको बहुत प्राथमिकता देती थी. एंड रिचलैंड जो थे, जो बीथोवन फंड फॉर डेफ चिल्ड्रन, जो डेफ लोगों के बच्चों के लिए जो एक फंड था, उसमें वो कहते थे कि ये जो है, जो एवलिन है, वो एक बहुत बड़ी प्रेरणा का स्रोत है उन बहरे बच्चों के लिए. और उसको देख के उनको ऐसा लगता है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई ऐसी जगह नहीं है, कोई ऐसा स्थान नहीं है जहाँ पहुँचा
नहीं जा सकता, वो इतनी बड़ी प्रेरणा का स्रोत थी। एवलिन ग्लैने हैज़ ऑलरेडी अकम्प्लिश्ड मोर देन मोस्ट people twice her age. She has brought percussion to the front of the orchestra and demonstrated that it can be very moving. She has given inspiration to those who are handicapped people and who look to her say, if she can do it, I can. And not the least, she has given enormous pleasure to millions. अब देखिए क्या था, एवलिन ग्लैने जो थी इतनी ज़्यादा प्रसिद्धि और इतना ज़्यादा उस स्थान तक पहुंच चुकी थी जो कि उसकी एज के डबल एज के भी जो लोग थे, उसकी जो उम्र थी उससे डबल उम्र के अगर लोग थे वो भी वहाँ नहीं पहुँच पाए थे। इतनी सक्सेसफुल, इतनी सफलता उनको भी नहीं मिली थी। और वो ऑर्केस्ट्रा वगैरह में भी उनके सामने आई, वो कई लोगों को उसने मतलब म्यूज़िक सिखाया भी। एंड शी हैज़ गिवन, और बहुत लोगों के लिए, हैंडीकैप्ड लोगों के लिए एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन बनी। और वो जो लोग उसको देखकर अपना प्रेरणा का स्रोत मानते थे वो कहते थे अगर वो कर सकती है तो हम भी कर सकते हैं। एंड नॉट एट द लीस्ट, और शी हैज़ गिवन इनॉर्मस प्लेजर टू मिलियंस। और इसके अलावा एक प्रेरणा का स्रोत तो थी ही थी, और वो बहुत लोगों को आनंद भी देती थी, मतलब उनको एंटरटेन भी करती थी। And in the last, we conclude that Evelyn Glennie is very intelligent and hard-working musician. अब कह सकते हो कि उसने बहुत मेहनत की, बहुत कुछ किया सबके लिए, सबको खुश रखने के लिए, लोगों को enjoy कराने के लिए। तो इस तरह से वो प्रेरणा का स्रोत बनी पूरे विश्व के लिए। That's all for today. Please read the lesson. Thank you.